एक पैरट के बच्चे को पालने में कितने दिन लगते हैं, आज इस वीडियो के माध्यम से आप ये जान जाओगे। दोस्तों, इस आदमी को एक पैरट का बच्चा मिल जाता है जिसको ये पालना शुरू कर देता है। ये आदमी रोज उस बच्चे को खाना खिलाता है और उस बच्चे की रोज देखभाल करता है, जिसके बाद एक दिन ये बच्चा बहुत ही ज्यादा बीमार हो जाता है और मरने की कगार पर पहुंच जाता है। लेकिन दोस्तों, ये आदमी जैसे तैसे उस बच्चे को बचा लेता है और ये आदमी उस बच्चे को रोज खाना पानी देने लगता है, जिसके बाद ये बच्चा धीरे धीरे बड़ा होने लगता है। दोस्तों, लास्ट में इस बच्चे को देखकर तो आप भी हैरान हो जाओगे, लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप पैसों से ज्यादा अपनी माँ से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि माँ के प्यार के सामने पैसों की कोई कीमत नहीं होती। दोस्तों, आखिर में एक दिन उस आदमी की मेहनत रंग लाती है और 40वें दिन वो बच्चा पूरी तरह से बड़ा हो चुका होता है और वो बच्चा भी उस आदमी से बहुत ही ज्यादा प्यार करने लगता है।